ये बेड बनाने की मशीन है जिसमें ड्रिप खातर भी ओरा जाता है, जिसमें ड्रिप खातर भी ओरा जाता है और ड्रिप बिछ जाती है और साथ में मल्चिंग भी बिछ जाती है। इस खेत में इस प्रकार से हमने बिछाई है। ये आपके सामने शुरू हो रहा है। ये चक्री में ड्रिप घूम रही है। यहाँ पर खाद की ईयर घूम रहा है, यहाँ से खाद हो रहा है और ये यहाँ पर मल्चिंग बिछ रही है इसकी। ये और ये पीछे से दोनों प्रकार की हल और टायर से दबा करके और हल के द्वारा दोनों तरफ से मल्चिंग को दबाया जा रहा है। इस प्रकार से जिस किसी को सब्जी के लिए, तरबूज के लिए, खीरा ककड़ी आदि के लिए इस प्रकार के अगर बेड बनवाना हो तो वह कलाश्री कृषि फार्म घुंसी से संपर्क कर सकते हैं। मोबाइल नंबर है 94 240 01552। धन्यवाद। किसान साथियों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस पर कमेंट करें, लाइक करें और व्हाट्सएप पे शेयर करें, फेसबुक पे शेयर करें, इंस्टाग्राम पे शेयर करें। धन्यवाद।